बनाएं इस बारिश के ठंडी मौसम में खिले खिले खुशबूदार जायके से भरपूर गुड़ वाले मीठे चावल जिसका एक एक बाइट से मज़ा आ जाए अस्सलाम वालेकुम वेलकम टू फिजा फूड आईडीज उम्मीद है सब ठीक होंगे और बारिश को एंजॉय कर रहे होंगे क्योंकि गर्मी बिल्कुल साइड पर हो गई है ठंडी हवाएं चल रही हैं मौसम खुशगवार हो चुका है और इस खुशगवार मौसम में बनाएँ अच्छी अच्छी रेसिपीज अपने घर वालों को बच्चों को भी खुश कर दें जैसे कि आपको पहले ही पता चल चुका होगा कि आज मैं बना रही हूँ मीठी रेसिपी और ये गुड़ वाले चावल है अक्सर हमारे यहाँ ये होता है कि जब भी बारिश होती है या मौसम ठंडी हो जाती है तो मेरी दादी हमेशा गुड़ वाले चावल बनाया करती थी आज मेरा भी दिल बहुत चाह रहा था कि आज मैं गुड़ वाले चावल बनाओ मीठी रेसिपी बनाओ रेसिपी कुछ इस तरह से है कि 300 ग्राम के जितने चावल है बासमती चावल है यानी कि डेढ़ कप चावल है एंड 300 ग्राम के जितना गुड़ है कोकोनट है जिसको मैंने स्लाइस में कटिंग करके रखी है चॉप्ड में और चार से पाँच इलायची वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर एंड कॉमेंट करना मत भूलिएगा एंड अगर चैनल पर नहीं है तो सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा एंड वन टेबल स्पून सौफ है अगर आपके घर पे मौजूद नहीं है तो कोई बात नहीं आप एज एग्जैक्ट मेरी कॉपी नहीं करिएगा कोई चीज़ स्किप भी कर दीजिएगा फिर भी आपकी रेसिपी यकीनन बहुत मज़े की बनेगी किचन में हम आ चुके हैं एंड देखिए में हमने डाला है कुकिंग ऑयल साथ में हमने डाल दी है इलायची इलायची को इतना फ्राई करेंगे कि पूरे किचन में खुशबू ही खुशबू आ जाए इलायची की उसके बाद हम डालेंगे यहाँ पर गुड़ साथ में हम ऐड कर देंगे हसबी ज़रूरत नमक एंड सॉफ्ट एंड कोकोनट जो हमने स्लाइस भी कटिंग करके रखी है वो आपने अच्छी तरह से वॉश करनी है उसके बाद कटिंग कर देनी है या अगर आप इसको भिगोकर रखना चाहते हैं तो भी सोफ सारी चीजें ऐड करने के बाद अब बारी आती है पानी की पानी हम अकॉर्डिंग टू चावल ऐड करेंगे चावल हमारे डेढ़ कप थे तो उस हिसाब से पानी भी आप अपने हिसाब से डाल दीजिएगा क्वान्टिटी कम और ज्यादा भी कर सकते हैं सारी चीजें ही एब्जॉर्ब हो गई पानी में और मेरे कजन आए थे जब मैंने उनको ये चावल दिए तो सारे प्लेन थे उन्होंने कहा कि गुड़ और बाकी चीजें ये कहाँ गई आप ही मैंने कहा वो सब तो चावल खा गए अब आपने चावल को खाना है <laughs> तो जी ये थी हमारी आज की रेसिपी इतनी कोई सिंपल और मजे की बनती है जब आप इस बारिश के ठंडी मौसम में मीठे चावल बनाएंगे गुड़ वाले चावल और अपने घर वालों के सामने पेश करेंगे रखेंगे तो यकीन करें आप तो उनकी फेवरेट हो जाए जब मैं रेसिपी बना रही थी ना तब गैस भी सिलो हो हो गई गई थी मुझे टेंशन हो गई कि पता नहीं मेरी रेसिपी बन पाएगी नहीं बन पाएगी पूरी हो जाएगी या नहीं क्योंकि ऑलरेडी मैंने चावलों को भी भिग कर रख दिया था अब चावल तो किसी सूरत में नहीं बचेंगे ये देखें इनका कलर अभी से ही कितना खूबसूरत और प्यारा सा लग रहा है अगर इंस्टाग्राम फेसबुक एंड टिकटॉक पर फॉलो नहीं किया तो मेरे अकाउंट्स की लिंक्स मेरे चैनल पर मौजूद है आप वहीं से वॉच कर सकते हैं और वहीं से मुझे फॉलो भी कर सकते हैं तो जी अब रेसिपी की तरफ चलते हैं और रेसिपी को मैंने कुछ देर के लिए कवर करके छोड़ दिया है ताकि जब पानी में बबल्स आना स्टार्ट हो जाएंगे पानी बॉयल हो जाएगा अच्छी तरह से उसके बाद हमने चावल भी ऐड करने हैं आपकी सिटी में मौसम कैसा है बारिश के बाद अब तो मौसम काफ़ी बेहतर हो गया है पूरी सिंध का और अभी तभी तो मैं हर रोज सब रेसिपी बनाती हूँ और किचन में भी आती हूँ अदरवाइज में तो किचन में दो तीन मंथ मैंने तो किचन का फेस भी नहीं देखा था जब पानी में बॉईल आना स्टार्ट हो गया था तब मैंने चावल ऐड किए थे और चावल मैंने बासमती ऐड किए हैं आप कायनाइज बासमती जो भी लेना चाहे सीला चावल में बनाना चाहे आप बना सकते हैं जब चावलों का पानी ड्राई हो जाएगा इसके बाद हमने दम पे रख देनी है रेसिपी को और दम पे रखने के बाद हम एक खूबसूरत से प्लेट में खूबसूरत तरीके से इस चावलों को सर्व करेंगे मीठे चावलों को और बारिश के इस ठंडी मौसम में इंजॉय करेंगे मीठे गुड़ वाले चावल आप भी अपने घर पे जरूर बनाइएगा ये रेसिपी और अपने घर वालों को अपने दोस्तों को ये रेसिपी बना कर दीजिएगा यकीन करें आप उनके फेवरेट हो जाएंगे अल्लाह हाफिज़